Honourable Mr. Justice Retired Farrukh Irfan Khan साहब को हम बहुत दिल की तरह कहकर अपार्टमेंट से वेलकम करते हैं और हमेशा जब भी हमने रिक्वेस्ट की है उन्होंने हमारे सेमिनार्स में लीगल एजुकेशन के हर प्रोग्राम में हमें इज्जत दी है और इससे हमारी एनर्जी बढ़ती है. हम बहुत मशहूर हैं और मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो दोस्तों से खिताब फरमाएँ और क्योंकि ये सिलसिला हम सिर्फ बता दूँ कि मुझे एज ए चेयरमैन लीगल एजुकेशन कमेटी लॉर्ड चैम्बर ऑफ कॉमर्स हमने पूरा महीना ट्रेडमार्क के हवाले से मनाया है और इससे पहले 3 कोर्सेज हमने कंप्लीट किए हैं और आज हमारा जॉइंट वो तीनों ग्रुप्स के साथ साथ दूसरे ग्रुप्स भी हमारे इंडस्ट्री के ग्रुप्स भी मौजूद हैं. तो हमने इसको रखा है कि प्रोसीजर क्या है, इम्पोर्टेंस क्या है, ट्रेडमार्क के नए डेवलपमेंट्स क्या है, उसके सिलसिले में बात की है. तो हम्बल रिक्वेस्ट है आपसे कि आप दोस्तों से बता करना. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد thank you very much حسیب اللہ خان صاحب. تو بہت شکریہ آپ کا حسیب اللہ خان صاحب اور میں آج جو یہاں پہ تعداد ہے شرکا کی دیکھ کے اس کو میں بہت خوش ہوا ہوں. دس از سم تھنگ, یہ جو ایک چیز ہے یہ میرا خیال ہے کہ بہت ہی اچھی اور بہت خوش آئندہ ہے کہ اتنے سارے لوگ اس میں انٹرسٹ رکھتے ہیں. مگر میں یہ بھی جاننا چاہتا ہوں کہ ہمارے وکلا حضرات کے علاوہ اور لیگل فریٹرنیٹی کے علاوہ بزنس کمیونٹی سے کتنے لوگ یہاں پہ حاضر ہیں؟ بہت تھوڑے ہیں. تو یہ بھی آپ کو جب نیکسٹ ٹائم آپ چیمبر آف کامرس آئیں, کیونکہ ہم اپنے بار ایسوسی ایشن میں اور اپنی فیکلٹی میں تو اپنے جو ہمارے پروفیشن کے لوگ ہیں ان کو اکٹھا کر سکتے ہیں, مگر اس کے بینیفیشریز تو ایکچولی بزنس مین ہیں. یہ جو لاء ہے یہ بزنس کمیونٹی کے لیے بنا ہے اور بزنس مین کے لیے بنا ہے. بزنس مین کے بزنس کو انہانس کرنے کے لیے, ان کی پروفیٹیبلٹی کو انہانس کرنے کے لیے, ان کی گڈ ول کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے لاز بنے ہیں. تو بزنس مین آپ چیمبر سے ریکویسٹ کریں, ہمارے پریزیڈنٹ صاحب بہت ڈائنامک ہیں اس وقت اور ساری ٹیم ان کی, کہ لوگوں کو انوائٹ کریں اور بے شک کچھ تھوڑا بہت ان کو لنچ وغیرہ بھی کرا دیں ایز این انسینٹیو تو شاید زیادہ لوگ آ جائیں اس میں. ان کو اس کا علم ہونا بڑا ضروری ہے. میں نے یہاں پہ ایک بہت بڑی ہستی بھی بیٹھے ہوئے ہیں, سید تصویر حسین شاہ صاحب میرے استاد بھی ہیں اور ون آف دا اولڈسٹ پریکٹیشنرز. میرے والد صاحب کے ساتھ یہ پریکٹس کرتے رہے ہیں تو اس حساب سے میرے بزرگ بھی ہیں اور میرے بڑے بھی ہیں. ان کی اجازت سے میں جو کچھ کہوں گا وہ اجازت سے میں کہوں گا سارا کچھ جی. تو میں نے 93 میں پنجاب یونیورسٹی میں انٹلیکچوئل پراپرٹی لاء کا ڈپلوما شروع کیا تھا اور اس وقت حالت یہ تھی کہ جب میں ایک دفعہ پنڈی بینچ ایک کیس اپیل میں گیا تو جج صاحب جو تھے وہاں پہ سن رہے تھے, ان کو میں نے کہا کہ میں آئی ایم ملاقات کے لیے. میں نے ان سے ٹائم لیا اور میں نے ان کو کہا کہ میں انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کے پروٹیکٹ کرتا ہوں. تو انہوں نے کہا یہ کون سے علاقے کے پلاٹس میں آپ ڈیل کرتے ہیں؟ سو یہ جج کا حال تھا لاہور ہائی کورٹ کے. اسی اب میں نے خود اس کو سنا اپنے کانوں سے, میرے ساتھ ہوا. تو اس طرح اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بڑا ضروری تھا کہ انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کی تشہیر اور اس کے متعلق انفارمیشن جو ہے وہ ہم آگے بڑھا سکیں. بہت عرصہ اس کے اوپر محنت ہوئی مگر کسی کے پاس پرائیورٹی نہیں تھی. میرا خیال ہے ابھی بھی گورنمنٹ کی پرائیورٹی نہیں ہے انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کے اوپر. تصویر حسین شاہ صاحب اور باقی ہمارے کافی سارے رفقاکار بہت عرصے تک اس کے اوپر محنت کرتے رہے مگر کوئی کسی کے جو ہے نا جی کان پر جو نہیں اس کی رینگتی تھی. اور 2010 میں میں جج بن گیا لاہور ہائی کورٹ میں, تو میں کٹ آف ہو گیا اس سسٹم سے. اور وہاں آلدو میں انٹلیکچوئل پراپرٹی بینچ کا ہیڈ تھا ایز اے جج, مگر ہائی کورٹ میں بہت تھوڑے کیسز آتے ہیں. میں نے اپنے 9 سال اور کچھ ماہ کے جو جج شپ میں تقریباً 30,000 کیس کیے ہیں مگر اس میں انٹلیکچوئل پراپرٹی کے 100 کیس بھی نہیں کر سکا. میں سینچری بھی نہیں مکمل کر سکا اس میں. اتنے سارے اسپیکٹس تھے, اتنی ساری چیزیں تھیں جن کے متعلق میں چاہتا تھا کہ کچھ لاء لے ڈاؤن ہو جائے, کچھ باتیں ہو جائیں, مگر وہ چیزیں سامنے ہی نہیں آ پاتی تھیں اس کے اوپر. ہماری ابھی تک سوسائٹی جو ہے وہ بڑی پرمیٹیو سوسائٹی ہے. ہم ابھی تک جو ہے جائیدادوں کے جھگڑوں میں بزی ہیں, ہم ابھی تک
بیلیں کینسل کرانے اور بیل کرانے کے مسئلوں میں گھسے ہوئے ہیں, ہم ابھی تک مکان کرائے پر لے کر اس پہ قبضہ کرنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں, تو ہماری سوسائٹی شادی بیاہ کے جھگڑے ہیں ہمارے یہاں جیسے, یہ ہماری میجورٹی بلک آف دا ایشوز جو ہماری کورٹس میں ہیں وہ جو اس قسم کے میٹرز ہیں. ایک ڈیولپڈ سوسائٹی کے لیے, ایک ترقی یافتہ سوسائٹی کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ اس سوسائٹی میں کمرشل ڈسپیوٹس ہوں, اس میں ڈسپیوٹس ہوں ریلیٹنگ ٹو یور رائٹس ان بزنس, یور رائٹس ان کانٹریکٹس ریلیشن شپ, ان کا امپلیمنٹیشن آف کانٹریکٹس, امپلیمنٹیشن آف یور انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹ, یہ نہیں ہو رہا ہمارے ملک میں. اس کی کئی وجوہات ہیں. نمبر ایک جو ہے وہ کہ ہمارے ملک میں انڈسٹریلائزیشن بالکل نہیں ہو رہی ہے. ایک جو لمیٹڈ لیول کی انڈسٹریلائزیشن تھی وہ ہوئی کچھ مڈ ایٹیز میں, ایوب خان صاحب کے دور میں ہوئی, ہم اس وقت پیدا نہیں ہوئے تھے. وہ ہم سے پہلے جو ایک انڈسٹریل ریولیوشن تھا 58 to 65, وہ اس میں انڈسٹریز لگیں. پاکستان جو ہے اس وقت دنیا جو تھی وہ دو حصوں میں بٹی ہوئی تھی, جو ہے نارتھ ساؤتھ کا کانفلکٹ تھا, کولڈ وار کا کانفلکٹ تھا, ایسٹرن بلاک تھا سوویت یونین کا اور ویسٹرن کنٹریز تھیں, انڈیا بھی اتفاق سے سوویت یونین کے ساتھ شامل تھا. تو آپ دیکھیں گے کہ 58 میں امریکہ سے تقریباً 200 کمپنیز نے پاکستان میں آ کے انویسٹ کیا, کیونکہ اس وقت نہ کوئی ساؤتھ کوریا تھا نہ کوئی جاپان تھا ان کا ایک پارٹنر, مگر نہ کوئی ملیشیا تھا نہ کوئی سنگاپور تھا نہ کوئی تھائی لینڈ تھا, وہاں تو جنگیں ہو رہی تھیں اور ہمارا ایک ریلیٹیولی پیسفل ملک تھا, پڑھے لکھے لوگ تھے, ہماری جو اس وقت آبادی تھی اس کا اگر ہم اپنے ایجوکیٹڈ لوگوں اور نمبر آف پی ایچ ڈیز کا تناسب نکالیں تو وہ آج کی پاپولیشن کے حساب سے بہت زیادہ ہائی تھا, اور اس لیے ایک کنڈیوسیو ان کو ماحول تھا. یہاں پہ انہوں نے آ کے آپ دیکھیے کہ کرائسلر نے آ کے یہاں پہ ڈوج ڈارٹ کا پلانٹ لگایا, جنرل ٹائرز نے آ کے, یہ دیز آر ویری امپورٹنٹ انڈسٹریز جو کہ آپ کو جو ہے انویسٹمنٹ اورینٹیڈ اور ٹیکنالوجی اورینٹیڈ انڈسٹریز ہوتی ہیں یہ. تو ان کی جو انویسٹمنٹ ہوئی یہاں پر, انہوں نے آ کر بہت زیادہ خاطر خواہ یہاں پر انویسٹمنٹ کی. ہم نے کوئی بھی جو ہے انڈسٹری کی طرف توجہ نہیں دی. ہمارے ہاں انڈسٹریلسٹ کو, انڈسٹری لگانے والے کو, جو جس نے پیسہ انویسٹ کیا ملک کے اندر اور جس نے اس کے لیے اپنا رسک لیا, اس کے لیے کوئی پروٹیکشن نہیں ہے اس کو کسی بھی طرح کی. بلکہ انفارچونیٹلی جو ایک بیانیہ ڈیولپ ہوا ارلی 70s میں جب نیشنلائزیشن ہو گئی, اور اس کے بعد کہ جو انڈسٹری لگاتا ہے وہ آئی ایم سوری ٹو یوز دا ٹرم وہ چور ہی ہوگا, اب تو خیر عام ہی ہو گئی یہ ٹرم چور کی جو ہے, تو ہر آدمی ہی چور ہے اس ملک کے اندر. تو یہ دس از اے ویری انفارچونیٹ سچویشن. آپ امیجن کریے کہ 70s میں ہماری انڈسٹری کا یہ حال تھا کہ ہماری یہاں پر ایک انڈسٹری تھی بیکو کے نام سے, وہ ایون ٹینک بنانے کی سچویشن میں تھے, اور وہ جو ہے اپنا جو انجنز بنا رہے تھے بڑے ہائی لیول کے جو کہ ایکسپورٹ ہوتے تھے. ہماری اور انڈسٹریز تھیں جو کہ ایکسپورٹ اورینٹیڈ انڈسٹری تھیں. کراچی میں 30-35 بڑی فارماسیوٹیکل کمپنیز نے آ کے پلانٹس لگائے تھے, اور ہمیں وہ ایک ایڈوانٹیج تھا اس وقت جو کہ آج نہیں ہے. آج ہم ایک وی آر نون ایز اے مسلم کنٹری, وی آر نون ایز اے یو نو ٹربل شوٹنگ کنٹری, تو ہمارے پاس ہماری ملک کے اندر جو خرابیاں پیدا کی گئیں, جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا کی گئی, تو یہ کسی بھی فورن انویسٹر کے لیے کنڈیوسو سچویشن نہیں ہے. اب اس سچویشن میں جس میں کہ پاکستان اپنے آپ کو پاتا ہے, جب ہمارا نام جو ہے وہ ٹیررسٹ کے ساتھ لکھا جاتا ہے, ہم اچھے لوگ ہیں, میجورٹی آف دا پیپل آر مچ بیٹر دین اے لاٹ آف پیپل ان دا ویسٹ, ہم زیادہ سمجھدار لوگ ہیں, ہمارا دین محبت کا دین ہے اور ایک اخلاق اور ایک رواداری سکھاتا ہے, مگر ہمارا جو ایک امیج کریٹ ہو گیا ہے وہ ایک بہت نگیٹو امیج کریٹ ہو گیا ہے. تو اس نگیٹیوٹی میں ہمیں آپ کو کیسے کنڈکٹ کرنا چاہیے, ہم اس میں کیا کریں؟ اس میں ہمیں اپنے آپ کو انٹروسپیکشن کرنی چاہیے, ہمیں اپنے اندر دیکھنا چاہیے, اور ہم اپنے اندر دیکھیں اور ہم دیکھیں کہ جی ہم
कैसे इस मुल्क को जो है वो अगली राह पे ले जा सकते हैं, अगली मंजिल पे ले जा सकते हैं। और वो मैं आपको बता दूं, विदाउट, आई एम नॉट अ पॉलिटिकल पर्सन, आई हैव जस्ट रिटायर्ड एज अ जज ऑफ द हाई कोर्ट, और मैं जो हूँ वो कंटिन्यू भी अपनी जो है अपोलिटिकल पोजिशन में करूँगा, मगर लोन लेने से मुल्क नहीं कामयाब होते और तरक्की लगते। खाली आप मांग लें लोन, आप IMF का प्रोग्राम ले आएँ, आप अपने दोस्तों से जाके भीख मांग लें, ये काम जो है ये लोग करेंगे। यू सी, ये जो हमारे चेंबर के सदूर हैं, हमारे जो इंडस्ट्री वाले हैं, हमारे जो बिजनेसमैन हैं, इस मुल्क को इस प्रॉब्लम से बिजनेस ने निकालना है। जो मुल्क भी, जिसने भी तरक्की की है, आप वहाँ देखें कि क्या हालात रहे हैं। मैं 1985 में फ़र्स्ट टाइम चाइना गया था और वहाँ पे अभी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ अप्लाई नहीं हुआ था। मैं यंग था प्रैक्टिशनर, मगर इंटरनेशनल लिंकेजेस की वजह से मुझे इनवाइट किया गया वहाँ पे 30 और सो कॉल्ड एक्सपर्ट्स ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ, जो कि हमें उनका जो रेड हॉल है और जो उनका अभी वहाँ पे सब लोग वो वन बैन कोट, जैसे भुट्टो साहब पहनते थे वो वाला कोट पहनते थे, साइकिल चलती थी पूरे बीजिंग में। एक फ्रेंडशिप होटल था, एक फ्रेंडशिप स्टोर था जहाँ पे फॉरेनर्स रहते थे, शॉपिंग कर सकते थे, कोई पब्लिक से कनेक्शन नहीं था, उनकी करेंसी हमारे लिए डिफरेंट थी, लोकल पब्लिक्स के लिए डिफरेंट थी, पूरा शहर साइकिलों का एक समंदर था। मगर वहाँ पे जो लीडरशिप से हमारी बात हुई, उनका एक विजन था, उन्होंने कहा जी हमने मुख्तलिफ इलाकों में अपने मुल्क के हिस्से बांट दिए हैं और हमने कहा है कि नॉर्थ वाली जो इंडस्ट्री है वो ये बनाएगी, साउथ में टेक्सटाइल होगी, ईस्ट में फूड इंडस्ट्री होगी, और हमने उनके जो टीम्स मुकर्रर की हैं, हमने कहा है कि जी अगले 10 साल के लिए आपको हम बिजली फ्री देंगे, आपको हम और सारी सर्विसेज फ्री देंगे, आपका हदफ ये है कि आपने इतने मिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट करके लानी। तो मैं जहाँ आ रहा हूँ वो एक्सपोर्ट है, इस मुल्क का सर्वाइवल जो है, इस मुल्क का जो बचत है वो एक्सपोर्ट में है, हमारा किसी चीज़ में नहीं है। हम जब तक के अपने मुल्क की एक्सपोर्ट नहीं बढ़ाएंगे, हम जब तक अपने मुल्क की जो है पैदावार को नहीं बढ़ाएंगे, इकोनॉमिक जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो सिर्फ प्रोडक्शन से आती है, और प्रोडक्शन चाहे घरों की हो, चाहे ये पेंसिल की हो, चाहे पेन की हो, चाहे खाने की हो, ये आपके जो है ना इसमें नेट प्रोड्यूस में इजाफा करती है। और दो तरह की प्रोडक्शन होती है, चाइना ने, आप देखिए, मैं सिर्फ चाइना का एग्जांपल आपको बता रहा हूँ क्योंकि वो हमारी ज़िंदगी में हमारे सामने है, दूसरे मुल्कों का मैं बाद में बताऊँ। चाइना ने पहले क्या किया, चाइना ने अपनी इंडस्ट्री को सेट करने के लिए पहले सारी दुनिया की मार्केट्स में प्रोडक्ट को डंप करना शुरू किया। उनका कोई ना ब्रांड था, ना उनकी कोई चीज़ थी, वो प्रोडक्शन हासिल कर रहे थे, प्रोडक्शन की कैपेबिलिटीज़ बना रहे थे, प्रोडक्शन अपनी बढ़ा रहे थे, और एक हर तरह की प्रोडक्ट वो बना रहे थे। एक टर्म होती है, हमारी मैडम शाकरा इसको जानती हैं, एक चीज़ कहलाती है रिवर्स इंजीनियरिंग। उन्होंने जो टेक्नोलॉजिकल फील्ड्स है उसमें रिवर्स इंजीनियरिंग करी, और बड़े बुरे उन्होंने इंटेलेक्चुअल जान करते उन्होंने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉज के राइट्स जो हैं बहुत कमज़ोर रखे, और मेजर जो कन्वेंशन हैं उनमें वो शामिल नहीं हुए। और अमेरिकन शोर करते रहते थे, यूरोपियन शोर, जिनके वो पेटेंट्स और ट्रेडमार्क्स को कॉपी करते थे, वो उनको परवाह नहीं थी। उन्होंने एक सर्टन लेवल अचीव किया, उसके बाद उन्होंने मुल्क को लॉ दिया, सारे इंटरनेशनल कन्वेंशंस, बर्न कन्वेंशन, जेनीवा कन्वेंशन, वाइपो, सबको उन्होंने ज्वाइन किया, और अब वो इस वक्त लीडर हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में भी। प्रोडक्ट्स तो हैं, अब उनके ब्रांड्स दुनिया में मशहूर हो गए हैं। हुआ वाई आप देखें, इस वक्त इतना बड़ा ब्रांड है, हम जब बड़े हो रहे थे तो सोनी और तोशीबा ब्रांड्स होते थे इस मुल्क में, वो वाइप आउट हो गए हैं वो ब्रांड्स, बिकॉज हुआ वाई हैज़ टेकन ओवर इन टेक्नोलॉजी। इसी तरह साउथ कोरिया ने किया, हर चीज़ जो जापान बनाता था साउथ कोरिया ने उसकी इंडस्ट्री, मैं 86 में साउथ कोरिया गया, और मेरी फैमिली का आपको शायद जो यहाँ पे चेंबर वाले हैं, मैं इत्तेफाक से जिस पोस्ट पे आप बैठे हैं, आई फील प्राइड कि मेरा भाई भी सदर लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स का रह के गया है 2003 में शायद, यावर इरफान खान। तो वो मेरी फैमिली का टेक्सटाइल का बिजनेस है, मेरे भाइयों ने मुझे कहा कि जी आप हमारी हेल्प करें, हम कोई मशीनरी लेना चाहते हैं, आपके क्लाइंट्स हैं, तो मैं गया इत्तेफाक से। तो मैं हैरान रह गया कि वहाँ पर मैंने एक कंपनी जो कि जिसका नाम आप सब जानते हैं, वो कंपनी है आप अभी मैं सैमसंग
सैमसंग कंपनी के हमने टेक्सटाइल यूनिट देखा तो एक कंपनी के अंदर 3000 से ज़्यादा मशीनें टेक्सटाइल की लगी हुई थी। तो मैंने पता किया तो पता लगा कि जी सैमसंग कंपनी 1948 में एज अ टेक्सटाइल कंपनी स्टार्ट हुई थी और उसने फिर एक अपना प्रोग्रेस की, क्वालिटी प्रोडक्ट्स बनाई और वो फिर दूसरी फील्ड्स में बाद में आया, मगर वो उसका स्टार्ट टेक्सटाइल का है। तो मेरा कहने का मकसद है कि पाकिस्तान जो है वो एक टेक्सटाइल का हेवन है, मगर हम इसको भी पूरे तरीके से नहीं इस्तेमाल कर पाते। सो पॉइंट ये रहा कि जो आदमी टेक्नोलॉजी में मेहनत करेगा और जो आगे लेके जाएगा वो दूसरे को ख़त्म कर देगा। अभी हमने देखा है कि हमारा जो है अयार और मक्कार दुश्मन इंडिया, जो कि हर वक्त हमारे हमें मेलाइन करता है, हमारे साथ ज्यादती करने के लिए तैयार रहता है, हमारी जान का दुश्मन, यानी गर्दन पे हमारे हाथ रखने की कोशिश करता है। अभी आपने, अल्लाह ताला ने जो आपको फतह मुबीन अता की है वो किस वजह से अता की है? अल्लाह ताला ने कहा है कि आप अपने जंग की तैयारी करें मगर अपने हथियारों को भी मजबूत रखें। तो आपने एक फील्ड, आपका जो जे अल्लाह ताला की मदद के बाद आपकी मदद हुई है बिकॉज आपकी एयर टेक्नोलॉजी उनसे ज़्यादा बेहतर थी। आपने एक टेक्नोलॉजी हासिल की चाइना से, आपने फाके किए या जो भी किया, हमने J-17 थंडर तैयार कर लिया। उस जहाज़ को, इंडिया के जहाज़ों को गिराने वाला कौन सा जहाज़ है? F-16 नहीं है, वो J-17 है। और वो इसलिए कि हमारा पूरा एक रिसर्च सेल है जो कामरा में बैठा हुआ है, जो कि उन जहाज़ों की टेक्नोलॉजी के ऊपर वर्क कर रहा है। आपने F-16 से बेहतर जहाज़ डेवलप कर लिया। आपको न्यूक्लियर डिटेरेंट क्यों मिला है? ये टेक्नोलॉजी की वजह से मिला है। आपने न्यूक्लियर डेवलपमेंट जहाँ, तो ये जाहिर करता है कि जहाँ हम तवज्जो दें, जहाँ हम फोकस करें, तो हम जो है एक टेक्नोलॉजी में फोकियत हासिल कर सकते हैं। तो इस इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट पर वापस आते हुए, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट कोई इट इज़ नॉट समथिंग इन द एयर, इट इज़ अ राइट which is created for technology, it is a right which is created for your name, it is a right which is created for your work as a author. ye mukhtalif aapne detail se bataya hoga, trademark is a different species, patents is a different species, and copyrights is totally different altogether. hame is waqt zarurat ye hai ki hamare mulk mein jo hamari industry hai usko kuch measures diye jaye. main aapko ye bhi bata dun, china ne phir ek policy banayi जिसके तहत उन्होंने कहा कि जी जो कंपनीज इतने सारे पेटेंट्स रजिस्टर कराएंगी हम उनको इतनी सब्सिडी अदा करेंगे। कोरिया ने ये की, जितने उन्होंने इंटरनेशनल सैमसंग वगैरह ने, मैं उनका लॉयर था सैमसंग का, मैं डाइवू का लॉयर था जब मैं वकील था, मैं उन वो हमें कहते थे कि जी आप हमें सर्टिफिकेट भेजें कि ये आपकी फ़ी है क्योंकि हमें कोरियन गवर्नमेंट से रिकवर करनी है। तो गवर्नमेंट्स का रोल जो है वो पॉलिसी मेकिंग का है, पॉलिसी देना है, राइट पॉलिसी देना है, राइट एनवायरनमेंट देना है, और उसके बाद इट इज़ द जॉब ऑफ द एंटरप्रेन्योर टू टेक इट टू द नेक्स्ट फील्ड। हमारे यहाँ एंटरप्रेन्योर तैयार हैं, हमारे यहाँ एंटरप्रेन्योर मेहनत करते हैं, अपनी जेब से पैसा लगाते हैं, मगर हमारे यहाँ उनके लिए एनवायरनमेंट ही मौजूद नहीं है। हमारे मुल्क में आप उनको बेसिक्स ही नहीं देते, आप उनको बिजली पानी और गैस ही नहीं देते, तो वो आगे आप दूसरी क्या चीज़ें देंगे उनको? फिर आपने जो है उनके ऊपर नैप को छोड़ दिया, जो रहा कहा सा, अब एक इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो अपनी प्रॉपर्टी को, अपने बिजनेस को, अपने जो है फैमिली के एसेट्स को गिरवी रख कर बैंक से लोन लेता है। आपने बैंक लोन जो है उसके तहत बैंक ने एक जो है आर्म्स लेंथ उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है। इस मुल्क में कॉन्ट्रैक्ट लॉ है मौजूद, इस मुल्क में बैंकिंग कवानीन मौजूद है, उनके तहत आपने एक अग्रीमेंट किया। अब कोई दुनिया में ऐसे जगहें नहीं हैं जहां पे कोई बिजनेस हल्का, कमज़ोर या फ्लॉप ना होता हो। पाकिस्तान भी उससे, पाकिस्तान में तो ज़्यादा अवामिल हैं बिजनेस के फेल होने के। ये लोग जो काम कर रहे हैं इनको तो हमें तमगा जुर्रत अता करना चाहिए जो बिजनेस कर रहे हैं इस मुल्क के अंदर। तो आप जब उसके अंदर कोई बिजनेसमैन जो है वो अपनी कमिटमेंट नहीं पूरी कर पाता तो आप उसके पीछे नैप छोड़ देते थे। तो शुक्र है कि हाई कोर्ट ने और हमारी अदालतों ने इस चीज़ को रख के और उनको मना किया कि जी आप ये चीज़ नहीं कर सकते, बिकॉज देर आर अंडरलाइंग रिलेशनशिप बिटवीन द बैंक्स एंड द बिजनेसमैन। तो आपने हर चीज़ के लिए नैप को यहाँ पर ईजाद कर लिया इस मुल्क में, जिससे कि और फजा जो है वो ख़राब हो गई। तो अब हमें ये देखना है कि हम एज ए लॉयर कम्युनिटी, हम जो लॉयर्स हैं वो हम क्या रोल अदा कर सकते हैं। तो हमारे पास सबसे पहली बात ये है कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल
वी शुड बी अवेयर ऑफ व्हाट द लॉज आर. हमें इसमें महारत हासिल करनी है. कोई भी चीज़ को कामयाब बनाने के लिए उसमें महारत हासिल करना ज़रूरी है. एंड आई थैंक हसीबुल्ला खान एज कन्वीनर ऑफ एजुकेशन कमेटी ऑफ लाहौर हाई कोर्ट कि ही इज़ एंड परफॉर्मिंग यू नो अनरिलेंटिंग सर्विस नॉट ओनली फॉर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ बट फॉर टैक्स लॉ ऑल्सो एंड बैंकिंग लॉज. ये बड़े सेमिनार्स और उससे कम अज़ कम लॉयर्स के अंदर जो है नॉलेज. और मैं कहता हूँ कि ये लॉ जो है हमारे यंग लॉयर्स के लिए है क्योंकि अभी यंग हैं, अभी उन्होंने आगे ज़िंदगी जो गुजारनी है इसको अपनाइए, इसमें मेहनत करें और इसको आगे लेके चलें. ये लॉ जो है टेक्नोलॉजी रिलेटेड लॉ है. इसमें टेक्नोलॉजी का भी, आपको पता है कि बाहर के मुल्कों में ख़ास तौर पे वेस्टर्न कंट्रीज़ में मेजॉरिटी ऑफ द लोग इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ में प्रैक्टिस नहीं कर सकते अगर उनके पास इंजीनियरिंग या टेक्निकल डिग्री ना हो. वो इसलिए कि उन्होंने इजादात के ऊपर काम करना होता है, उन्होंने इन्वेंशंस के ऊपर काम करना होता है, उन्होंने फार्माकोलॉजी में काम करना होता है, उन्होंने मेडिसिन के ऊपर काम करना होता है. तो उनको टेक्नोलॉजिकल देर इज़ अ जेल, देर इज़ अ कनेक्शन ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी विद टेक्नोलॉजिकल लॉ. और ये जो है ये दोनों का जब कॉम्बिनेशन बनता है तो आप एक कामयाब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉयर बनते हैं. हमारे मुल्क में क्योंकि अभी रिसर्च नहीं है, हमारे मुल्क में क्योंकि अभी इन्वेंशंस नहीं हैं और इतनी ज़्यादा नहीं है, तो हमारा जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो ट्रेडमार्क्स लॉ का है. बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है ट्रेडमार्क लॉ में. अगर आप कोई चीज़, एक मिठाई आप बनाते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल, जो कि हर हलवाई बना सकता है, वो 200 रुपये किलो बेचता है, मगर अगर आपका नाम उसके साथ निराला या और भी कोई आप जो वेल नोन नाम हो गए, तो वही 200 रुपये की चीज़ आप 400 रुपये में भी बेच सकते हैं. बिकॉज क्यों आप बेचते हैं? आप कहेंगे कि जी ये तो लूट रहे हैं, या मगर ये वो इसलिए महंगी बेच रहे हैं कि वो अपने कंज्यूमर को ये गारंटी करा रहे हैं कि जो मिठाई का मज़ा उनको निराला का खाने में आता है, जो टेस्ट, जो क्वालिटी है, वो चेंज नहीं हो सकती, वो वही रहेगी. उस चीज़ के लिए उनको एक एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ता है, उनकी गुडविल है, उसके वो आपसे एडिशनल पैसे चाहते. तो ट्रेडमार्क्स जो है वो आपकी वैल्यू एडिशन कराते हैं. जब आपका लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का एक ब्रांड है, क्योंकि ये ब्रांड बना है 50 साल 60 साल की मेहनत के बाद, और जो लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स है वो माजरत के साथ कोई छोटे शहर में अगर आप चैम्बर ऑफ कॉमर्स शुरू करेंगे तो वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पे इस तरह का रिसर्च सेल नहीं होगा, वहाँ पे इस तरह की टीम नहीं होगी, वहाँ पे इस तरह की लाइब्रेरी नहीं होगी, वहाँ पे ये रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं होंगे. सो लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की अपनी एक गुडविल है, उस गुडविल को प्रोटेक्ट करने के लिए हम आप ट्रेडमार्क को रजिस्टर कराते हैं. और हर आदमी को जिसने कामयाब होना है बिजनेस में, उसको पहले ज़रूरी है कि वो अपने ट्रेडमार्क को रजिस्टर कराए और उसकी बेसिस पे वो अपने नाम को लेके चले, ताकि कानून ये कहता है कि जिसका ट्रेडमार्क होगा वो ही इस्तेमाल कर सकता है. हमारे यहाँ एक गलत रिवायत ये पड़ गई है कि 90s में, मिड 90s में मोशन पिक्चर ऑफ अमेरिका, मैं उनका काउंसिल था और वो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा CDs उस वक्त जो है मोशन पिक्चर एसोसिएशन कॉपी होती थी, तो उन्होंने उस वक्त की गवर्नमेंट को अप्रोच किया. आपको पता है जैसे अमेरिकन एम्बेसी यहाँ पे काम करती है डायरेक्टली, उन्होंने कहा कि जी कॉपीराइट लॉ को आप क्रिमिनल लॉ में कन्वर्ट कर दें, उसमें क्रिमिनल प्रोविजंस कर दें. ऑल्दो आई वाज अ काउंसिल ऑफ कॉपीराइट मोशन एसोसिएशन ऑफ US, मैंने उसको अपोज किया. मैंने कहा कि जी ये हमारे मुल्क में, क्योंकि दुनिया में कॉपीराइट लॉ जो है कहीं पर भी उसमें क्रिमिनल जो है इम्प्लीकेशंस नहीं है, क्योंकि ये लॉ जो बनता है कॉपीराइट का, ये ऑथर्स, म्यूजिक डायरेक्टर्स, म्यूजिशियंस, उनके रिलेटेड होता है, इट्स अ कमर्शियल डिस्प्यूट. मगर उन्होंने क्योंकि एक्शन लेना था जाली CD मैन्युफैक्चरर्स पे, हमारे हाल रोड पे लॉ बाहर अमेंड हो गया. आई रिजाइंड एज अ काउंसिल फॉर दैट, मगर वो लॉ पाकिस्तान में आ गया. अब जो हमारे यहाँ एक ज्यादती हो रही है वो ये ज्यादती हो रही है कि ट्रेडमार्क इन्फ्रिंजमेंट को हम एक ट्रेडमार्क को एज अ कॉपीराइट रजिस्टर करा के, और वो मैडम से मैंने रिक्वेस्ट की है और इनके और हाई अप से भी मैंने रिक्वेस्ट किया कि इस गलती को दूर करें. लॉ में अमेंडमेंट की ज़रूरत है कि कॉपीराइट इज़ नॉट अ ट्रेडमार्क. कॉपीराइट पर्टेन्स टू म्यूजिकल वर्क, आर्टिस्टिक वर्क, ऑथर की किताब है, आपके शेयर हैं, आपने कोई स्लोगन बनाया है, तो वो कॉपीराइट कैन नेवर बी अ ट्रेडमार्क. तो उसको, उसकी आड़ में आपने इसको भी क्रिमिनलाइज कर दिया. हमारी सोसाइटी को हर चीज़ को क्रिमिनलाइज करने का बड़ा शौक है. हर चीज़ में हम चाहते हैं कि जी पुलिस इंटरवीन करे. दुनिया में इस वक्त पढ़े लिखे मुल्कों में जो डिस्प्यूट्स होते हैं वो वकला डिसाइड करवाते हैं.
इंग्लैंड में अगर आपने किसी को सू करना है तो आप सबसे पहले एक नोटिस इशू करते हैं उसको कि भई ये आपने मेरा ट्रेडमार्क लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स को कॉपी कर लिया है, बराए मेहरबानी लाहौर का लफ्ज़ हटा के आप सियालकोट चेंबर ऑफ कॉमर्स या गुजरांवाला चेंबर ऑफ कॉमर्स कर दें इसको। उसका वकील उसको देखता है, वो कहता है, उसका जवाब देता है, वो दोनों वकला बैठते हैं और वो आपस में मैटर्स डिसाइड कर लेते हैं और मैटर कोर्ट तक ही नहीं जाता। हमारे यहाँ हर चीज़ जो है हम कहते हैं कि जी जाके FIR दर्ज करा दो, बंदे को जलील कर दो, उसको पकड़ लो, उसको हथकड़ी लगा दो, उसको ये कर दो। तो हमारे यहाँ ये तजलील का जो सिस्टम एक डेवलप हो गया है पिछले 20-25 सालों में, ये बड़ा गलत है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ रिलेट्स टू द इंटेलेक्ट। इट इज़ कंसिडर्ड एज अ लॉ फॉर इंटेलेक्चुअल्स, इट इज़ अ लॉ फॉर आर्टिस्ट, इट इज़ अ लॉ फॉर इन्वेंटर्स, इट इज़ अ लॉ फॉर क्रिएटर्स, इट इज़ अ लॉ फॉर बिजनेसमैन। इसका क्रिमिनल से कोई ताल्लुक नहीं है इस लॉ का। सो काइंडली आप भी जब अपने क्लाइंट्स को एडवाइस करें तो उनको क्लियरली बताएं कि इंटेलेक्चुअल, जब आप ट्रेडमार्क रजिस्टर कराने जा रहे हैं तो वो कॉपीराइट में ना कराएं, वो गलत रजिस्ट्रेशन है। अभी हमारे यहाँ क्योंकि जो डैमेजेस लॉ और लाइबल लॉ भी बहुत वीक हैं जिसमें हमें काम करना है, तो इसलिए लोग सू नहीं कर पाते जिसके खिलाफ गलत केस हो जाए। वरना अगर कानून को सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो गलत इल्ज़ाम लगाने वाले पर, गलत केस करने वाले पर सारी कॉस्ट आती हैं। डेवलप माशरों में और हमारे दीन में भी ये शामिल है कि जिसने भी गलत इल्ज़ाम लगाया है उसको उसकी सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। हमारे यहाँ तो बड़ा इजी है कि किसी को आप कह दें कि जी ये चोर है, किसी को कह दें इसने गबन किया है, किसी को कह दें ये इन्फ्रिंजर है, और आप वो बेचारा डिफेंड करता रहे अपने आप को, और आप जो है जब केस ख़त्म हो जाए तो आप कहें जी वो जिसने इल्ज़ाम लगाया उसके खिलाफ कोई एक्शन ही ना लिया जाए। तो ट्रेडमार्क लॉ जो है वो उस पर आपने मेहनत करनी है। अभी इस वक्त काफ़ी हमारा इंडस्ट्री में जो है डोमेस्टिकली यूज़ हो रहा है। अपने क्लाइंट्स को आप उस पर एडवाइस करें। एक जो उससे रिलेटेड पेटेंट एंड डिज़ाइन लॉ जो है, डिज़ाइन लॉ एक ज़ेली लॉ है जो कि शेप एंड कन्फिग्रेशन ऑफ आर्टिकल्स के ऊपर लगता है। अब जैसे ये सूफी की बॉटल है, तो आपने अगर इसकी बॉटल देखी है तो इसके ऊपर आपको कुछ डिज़ाइन नज़र आ रही है। तो ये जो डिज़ाइन है ना जी, ये शेप जो कि एक आई जज कर सकती है और आप अपनी आँख से देख सकते हैं, उसको हम डिज़ाइन कहते हैं। तो अगर आप नेस्ले की बोतल देखेंगे वो कुछ और होगी, कर्शी की बोतल। तो ये भी एक फीचर होता है जो आपको, अगर आदमी सूफी नहीं पढ़ सकता तो बोतल देख के वो कुछ चीज़ों को ख़रीद सकता है। ये भी कुछ पाकिस्तान में अब थोड़ा सा चलना शुरू हुआ है क्योंकि सियालकोट में हमारी इंडस्ट्री है और फैसलाबाद में इंडस्ट्री है जो कि कुछ नॉवल किस्म के डिज़ाइन बनाती है। फैब्रिक्स में आपके कपड़ों में आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा जिद्दत है क्योंकि उसकी मार्केट है। ख़वातीन एक की बजाय 10 सूट बनाना पसंद करती हैं, ख़ास तौर पर समर में लॉन वगैरह के। तो उसमें आप देर इज़ अ मार्केट, सो देर इज़ सम वर्क गोइंग ऑन यू नो इन दैट फील्ड। उसकी प्रोटेक्शन आप डिज़ाइन लॉ के तहत ले सकते हैं, वो कॉपीराइट में नहीं आएगा उस, क्योंकि वो जो शेप एंड उसकी कन्फिग्रेशन होगी उसके साथ वो लॉ प्रोटेक्ट होगा। तो पेटेंट्स लॉ के लिए आप लोगों को, जो आपके जैसे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है, मैं चेंबर ऑफ कॉमर्स के सदस्य साहब से भी और बाकी सब लोगों से भी, रहमान साहब से भी और बाकी जो सीनियर यहाँ पे लोग हैं, से कहूँगा कि जी अपने फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को ख़ास तौर पे इकट्ठा करें और उन्हें कहें कि अब टाइम आ गया है कि वो बेसिक प्रोडक्ट्स बनाने के साथ साथ कुछ रिसर्च के ऊपर भी अपने जो है तवज्जो दें। हमें वी नीड रिसर्च प्रोडक्ट्स। इंडिया को देखिए, इस वक्त इंडिया $100 बिलियन की सिर्फ फार्मास्यूटिकल्स एक्सपोर्ट कर रहा है। $100 बिलियन इज़ नॉट अ स्मॉल अमाउंट, चाइना इज़ इवन बिगर। जितने भी बड़े कंपनीज थी अमेरिका में, आप नाम ले लें, फाइजर हो गया, वायत हो गई, अमेरिकन होम प्रोडक्ट्स हो गई, कोई कंपनी ले लें, वो आके चाइना में, इंडिया में और चाइना में प्रोडक्शन करा रही है, बिकॉज जो सारे पेटेंट्स हैं वो लेके जा रहे हैं। पेटेंट्स में आपको पोजिशन ये बता दूँ कि USA जो है वो 200,000 के करीब एक साल में पेटेंट्स फाइल करता है। लेवल ऑफ इन्वेंशन देखिए, हम तो उनका मुकाबला ही नहीं कर सकते। हम किस चीज़ की तड़ी लगाते हैं, हम किस चीज़ की धमकी लगाते हैं? हमारे पास तो अपने फूड सिक्योरिटी का प्रोग्राम नहीं है अभी तक, हम क्या बात करते हैं? हम तो भीख मांग के अपना गुजारा कर रहे हैं। तो हमें कुछ थोड़ा सा ख्याल चाहिए, हमारी हुकूमत को थोड़ा सा ख्याल चाहिए। अमेरिका 200,000 पेटेंट्स फाइल करता है इस साल, ये ब्रेकिंग न्यूज़ थी USA में। चाइना ने उसको सुपरसीड कर लिया, चाइना ने 220,000 पेटेंट्स फाइल किए हैं सब। सो यू कैन इमेजिन के जहाँ पे
जो वॉर जो है वो टेक्नोलॉजी की यू नो सुपरमेसी की कहाँ हो रही है, और हमारी मैडम बताएंगी पाकिस्तान में कितने पेटेंट्स फाइल होते हैं, 800 पेटेंट्स अप्रॉक्सीमेटली, एम आई राइट? जब मैं वकालत करता था उस वक्त 2010 में 1600-1700 पेटेंट फाइल होते थे, पिछले 10 सालों में ये पोजीशन हो गई है, उसमें से भी 90% पेटेंट्स जो हैं बाहर वाले मुल्क के फाइल करते हैं, पाकिस्तानियों के 10% भी नहीं होते हैं, वो भी आपने मैडम ने अभी नॉवल्टी का बताया, वो भी कॉपी होते हैं। जब हम प्रैक्टिस करते थे तो इंटरनेट नहीं था, उस वक्त जो थी रिसर्च लाइब्रेरीज में जाके होती थी, जो बड़े बड़े ट्रीटाइजेस, बड़े बड़े एजुकेशनल जो जो थे गाइड्स, उनको देख के रिसर्च होती थी। आज तो आपके पास हर टेक्नोलॉजी, हर चीज़ अवेलेबल है, एक स्ट्रोक ऑफ आप जो है फिंगर पे आप किसी भी टेक्नोलॉजी के ऊपर पूरी इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं, विकिपीडिया है, गूगल है, याहू है, सारे सर्च इंजन आपके लिए अवेलेबल हैं। तो काइंडली थोड़ा सा पेनफुल होगा, मगर हमें रिसर्च की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। एक और जो मैंने अपनी प्रैक्टिस में देखा था कि जो रिसर्च है वो यूनिवर्सिटीज़ बहुत करती हैं। मैं तकरीबन 12 से 14 US यूनिवर्सिटीज़, 2-3 चाइनीज़ यूनिवर्सिटीज़, उनका काउंसिल था, वाशिंगटन स्टेट यूनिवर्सिटी, मिनेसोटा यूनिवर्सिटी, वो रिसर्च में उनके जो PhD स्कॉलर्स होते हैं, PhD स्टूडेंट्स होते हैं, वो रिसर्च वर्क करते हैं और फिर वो लिंक करते हैं इंडस्ट्री के साथ, और जब वो कोई ऐसी इजाद हासिल करते थे जिसका कि वर्ल्ड वाइड इम्पैक्ट हो, तो वो फिर दुनिया में पेटेंट कराते थे, वो फिर हमारे जैसे लॉयर्स को इस्तेमाल करते थे पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, जहाँ पे उनको मार्केट करना था उन प्रोडक्ट्स को। तो हमारे यहाँ ये भी मिसिंग है। देर इज़ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ जो है वो गवर्नमेंट के रेडार पे ही नहीं है। IPO बना था 2001 में तो हमने बड़ी खुशी मनाई थी कि जी अब एक स्पेशलाइज्ड डिपार्टमेंट आ गया है। उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसको अपने कैबिनेट डिवीजन में रखा कि प्राइवेट जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं वो तवज्जो देंगे उसकी तरफ और वो डायरेक्टली उनके कंट्रोल में होगा। फिर वो इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर आ गए जो है अमेरिका से, हमने कहा चलो इनको पता होगा कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, तवज्जो ही नहीं दी उन्होंने। उसके फंड्स जो हैं उन्होंने सिर्फ IPO वालों ने 10 साल में बाहर के सिर्फ टूर किए और कोई काम नहीं किया पाकिस्तान में, जिससे कि हालात ये हैं कि तस्वीर हुसैन शाह साहब बताएंगे कि जो पाकिस्तानी हमारे यूजर्स ऑफ द सिस्टम हैं, ट्रेडमार्क ओनर्स हैं, उनके 10-10 साल से केस पेंडिंग पड़े हुए हैं। लोग हमारे पास रिट लेके आते थे कि जी डायरेक्शन दे दें, भाई एक रूटीन के काम को आप हाईकोर्ट में क्यों आते हैं रिट लेने के लिए, हम डायरेक्शन दे दें आपको? ये तो हमारा लॉ कहता है, जनरल क्लॉजेज एक्ट कहता है कि जी हर एग्जीक्यूटिव की ड्यूटी है कि वो अपने काम को टाइमली बेसिस पे करेगा। वहाँ पर ये मैडम अब आई हैं, इन लोगों ने मेहनत की है, कुछ नए और भी अब ऑफिसर्स आए हैं जिन्होंने कि कुछ कंप्यूटराइज किया, मगर वहाँ 10-10 साल से मैटर्स पड़े हुए हैं पेंडिंग और किसी को परवाह ही नहीं है। लोगों के राइट्स ख़त्म हो गए हैं, कंपनियाँ बनी हैं, कंपनियाँ ख़त्म हो गई हैं, मगर वो राइट्स नहीं मिल सके हैं लोगों को। तो ये हमारे इशूज़ हैं, वी नीड अ डीप रूटेड डिस्कशन, और उसमें गवर्नमेंट को सेंसिटाइज करना चाहिए। IPO इज़ एन इंडिपेंडेंट यूनिट, उसको इंडिपेंडेंट यूनिट के तौर पे काम करना चाहिए। जहाँ जहाँ उसकी जो शॉर्टकमिंग्स हैं सिस्टम की, उसको इम्प्रूव करें और सर्विस को अपनी इम्प्रूव करें, ताकि और आप लोगों का, मेरे जो बहन भाई यहाँ बैठे हैं, दो मेरे प्रोफेशन से लॉयर्स हैं, आपका काम है कि आप लॉ को हासिल करें। यंग लॉयर्स को मैं कहता हूँ कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ में LLM करें। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ जो हम जानते हैं अब इस वक्त, ट्रेडमार्क, पेटेंट्स एंड डिज़ाइंस लॉ, ये अब वेस्ट में ख़त्म होता जा रहा है। मैं जो लोग मुल्क तरक्की कर रहे हैं वहाँ अब जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ में क्या चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं, टेक्नोलॉजिकल लॉ, द वर्ल्ड सिग्नल्स, यू नो इंटरनेशनल ट्रांसफ़र ऑफ सिग्नल्स, आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI, उससे रिलेटेड इशूज़ जो हैं वहाँ पर कोर्ट्स में आ गए हैं। पहले हम जब प्रैक्टिस करते थे तो ये जो थे मेडिसिन फार्मास्यूटिकल्स के झगड़े ज़्यादा होते, अब इस वक्त दुनिया किसी और तरफ जा रही है। सो दे आर टॉकिंग अबाउट रोबोटिक्स, दे आर टॉकिंग अबाउट यू नो जो है नॉन मैन मैन व्हीकल्स, दे आर टॉकिंग अबाउट नॉन मैन ट्रेन्स, दे आर टॉकिंग अबाउट सम थिंग्स विच आर क्वाइट एलियन टू आवर सोसाइटी। तो हमें आप लोगों को, यंग लॉयर्स को ज़रूर, देर आर अ लॉट ऑफ स्कॉलरशिप्स अवेलेबल, जिनको नहीं पता मैं उनको बताऊँगा। You know, I have come back into the practice. One of my objectives will be now
to train our younger lawyers. I'm not going to, you know, practice for money. I'm not going to work as a, you know, in competition with other lawyers. I will be working as a guide to my young lawyers. Because I understand that here, our young lawyers don't get any guidance. So I will be working as an institute, creating an institute or a council jahan pe ke aap logon ko guidance in cheezon ke upar mile aur hum milke ko cheezon ko aage leke chale. Koi mulk jo hai na ji wo tarakki nahi pa sakta agar us mulk ke andar ye jazba na ho ki humne apne aap ko change karna hai. Hum ye log jo aap hum sare jo baithe hain hum is jazbe ke tehat humne padhai ki hai, is jazbe ke tehat hum log aage chale hain, to hame as a qaum, as a nation, ye hame ek jo hai apne upar baat tari karni hai ki we have to change ourselves. And one of the biggest harbingers of change, jo ek pegham rasa cheez jo hai, wo intellectual property law hai. This is the law which is going to take us further, because it will protect the industry, it will assure the industry that, you know, their rights are protected, they should feel free to invest in intellectual property law in their businesses so that they can reap the benefit. कोई बिजनेस भी जो है वो आप उसको जो है प्रो बोनो बेसिस पे कामयाब नहीं हो सकता. थर्ड वर्ल्ड हमने देख लिया, सोशलिस्ट कंट्रीज ने कहा कि जी बहुत बड़े बड़े उनकी टेक्नोलॉजी थी, रशिया वाज लीडर इन दिस स्टील मैन्युफैक्चरिंग इन इंजीनियरिंग, मगर वो कहीं नहीं रहे. जो प्राइवेट इंडस्ट्री में चले हैं, बोइंग रह गया, यू नो अमेरिकन स्टील इंडस्ट्री लीडिंग हो गई, अमेरिकन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, यूरोपियन इंडस्ट्री, इसी तरह जापानीज, क्योंकि वो प्राइवेट सेक्टर में उन्होंने प्रॉफिट लॉस, प्राइवेट आदमी ने देखना है, अगर वो प्रॉफिट लॉस में नहीं रहेगा तो वो फारिग हो जाएगा. गवर्नमेंट तो सब्सिडाइज करती चली जाती है. गवर्नमेंट्स का रोल ये नहीं होता कि वो इंडस्ट्रियों को रन करें और ये जो तजारत करें. तो आपसे मेरी यही गुजारिश है एज लॉयर्स के अपनी एबिलिटी को बढ़ाइए, यू नो हैव कंट्रोल ऑन द लॉ, कंट्रोल अंडरस्टैंड करें उसकी रेमिफिकेशंस, उसकी जो है डीप रूटेडनेस, कि क्या उसमें आपने करना है. एक बात मैं बस चलते हुए बता ख़त्म करने से पहले, मैडम से जब मैं आया था तो नॉवल्टी के बारे में पूछ रहे थे. नॉवल्टी का कॉन्सेप्ट ये है कि पाकिस्तान में जो पुराना लॉ था उसमें नॉवल्टी जो थी वो लोकल थी. उसका मतलब ये था कि जब हमारा पेटेंट्स एक्ट का आया, अमेंडेड पेटेंट एक्ट 2001 में ही आया है, 2004, उससे पहले पाकिस्तान में अगर कोई चीज़ नहीं आई हुई थी या कोई पब्लिकेशन नहीं थी तो वो हम उसको पेटेंट इशू करवा लेते थे, कर देते थे. मगर जब पाकिस्तान ने 2004 का पेटेंट लॉ इनेक्ट किया तो उस वक़्त जो है हमने वर्ल्ड वाइड नॉवल्टी को सब्सक्राइब कर दिया, मीनिंग देयर बाय कि कोई पब्लिकेशन हो जाए, कोई आपने किसी एग्जिबिशन में अपनी प्रोडक्ट को दिखा दिया, किसी सेमिनार में आपने बता दिया, तो वो आपकी नॉवल्टी जो है पब्लिक हो जाती है. मगर एक चीज़ उसमें आप जो ध्यान रखिए कि वो उस डिस्क्लोजर के एक साल के अंदर अंदर आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं. जो मैडम ने नहीं आपको बात बताई वो मैं उसमें ऐड कर दूँ कि विद इन वन ईयर दैट नॉवल्टी रिमेन्स इंटैक्ट, उसको आप प्रोटेक्शन के लिए विद इन वन ईयर ऑफ योर डिस्क्लोजर. क्योंकि आप किसी उसमें जाते हैं सेमिनार में या किसी एग्जिबिशन में तो आपका पर्पस होता है कि कमर्शियल बेनिफिट के लिए आप कुछ लोगों को बताएं. तो कानून में ये गुंजाइश है कि आप एक साल के अंदर अंदर फाइलिंग ऑफ अ पेटेंट इन अ कंट्री इज़ ऑल्सो डिस्क्लोजर. अगर आपने इन्वेंट कर ली है कोई चीज़ और आपने पाकिस्तान में फाइल कर दी है तो वो गैजेट ऑफ पाकिस्तान में आ जाएगी, तो इसका मतलब है कि वो भी डिस्क्लोजर है. अब जो पेरिस कन्वेंशन के तहत एक साल का पीरियड है जिसके अंदर अंदर आप दुनिया में उसकी प्रोटेक्शन ले सकते हैं, तो ये आपको प्रोटेक्शन अवेलेबल है. सो नॉवल्टी इज एब्सोल्यूट एंड इट इज वर्ल्ड वाइड, और उसको विद इन वन ईयर आपने प्रोटेक्ट करना होता है अगर आप उसको पब्लिक डोमेन में. और किसी ने यहाँ पूछा था कि जी क्या रैशनल है कि ये 20 साल तक खाली पेटेंट रहते हैं. इसकी रैशनल ये है कि जो इजादात हैं, जो इन्वेंशन हैं, वो अवाम के फ़ायदे के लिए हैं. मगर आपको एक स्पेशल लाइसेंस मिल रहा है क्योंकि आपने रिसर्च की है, आपने पैसे इन्वेस्ट किए हैं, आपने टाइम इन्वेस्ट किया है, टू गेट गिव यू 20 इयर्स कि आप उसकी एक्सक्लूसिव मोनोपली. अब जैसे फार्मास्यूटिकल है, कैंसर का इलाज है, अगर एक कंपनी के पास मोनोपली रहेगी तो बाद में तो वो हमने देखा था 90s में ये बड़ा मशहूर केस हुआ था कि एड्स की जो दवाई थी वो उस ज़माने में एक डोज जो थी वो कुछ हज़ार डॉलर की मिलती थी.
तो फिर साउथ अफ्रीका में केस हुआ, उन्होंने कहा कि जी नहीं ये तो हमारे अफ्रीकन कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा है, हम इसको जो है हम लॉ अमेंड करते हैं और हम ये कहते हैं कि जी इसको पब्लिक डोमेन में लाएं और हमारी इंडस्ट्री को लाइसेंस करें। पेटेंट लॉ में एक फोर्स्ड लाइसेंस का भी कॉन्सेप्ट है, आपको मैडम ने नहीं बताया होगा या शायद बताया होगा, फोर्स लाइसेंस भी अगर आप लॉयर्स हैं तो आपको पता लगेगा कि बड़ा खूबसूरत लॉ है ये, इसके अंदर आपको मोनोपोली भी प्रोटेक्ट करा रहे हैं और पब्लिक इंटरेस्ट भी प्रोटेक्ट कर रहे हैं। दिस इज क्वेश्चन हमेशा डिबेट रही है कि इज इट अ मोनोपोलिस्टिक लॉ और इज इट अ लॉ टू प्रोटेक्ट, ये बड़ी खूबसूरत डिबेट चलती है। तो इसके अंदर फोर्स लाइसेंस का कॉन्सेप्ट है, फोर्स लाइसेंस ये है कि अगर इस मुल्क में कोई जैसे मलेरिया की बीमारी बहुत ज़्यादा है या हमारे मुल्क में जो है हेपेटाइटिस बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, तो यहाँ पर अगर कोई इंडस्ट्री ये फील करती है कि ये एक नेशनल कॉज है और वो उस पेटेंट जो कि हेपेटाइटिस का पेटेंट एक अर्जेंटीनन कंपनी के पास था, जिसने कि आप अगर याद करें कुछ साल पहले स्वाल्डी के नाम से एक ड्रग आती थी जो कि $6,000 या $7,000 की एक जो है इलाज के लिए मिलती थी डोज उसकी, तो वो अगर आप चाहें तो आप फार्मास्यूटिकल कंपनी आप गवर्नमेंट को अप्लाई करें कि जी वी वांट टू यू नो मैन्युफैक्चर दिस और आप इसकी टर्म्स एंड कंडीशन सेट कर दें, तो अंडर द लॉ गवर्नमेंट कैन गिव सम रीजनेबल रॉयल्टी टू दैट कंपनी और आप उसको पाकिस्तान में बना सकते हैं ओनली फॉर द पर्पज ऑफ पाकिस्तान। तो ये सारी चीज़ें आपके पास अवेलेबल हैं, आप लॉ के ऊपर दस्तरस हासिल करें, यू नो लुक इन टू द लॉ सो दैट यू आर एबल टू एडवाइज योर क्लाइंट्स। My again to you know repeat, export and export is the way out to progress. Loan maafi, hame kuch din faake karne chahiye, hame kuch din apne jo hai kharche khatam karne chahiye, kuch din ke liye hame air conditioners ko band karna chahiye, kuch din kuch saalon ke liye balki, aur hame apne जो सेल्फ़ रिस्पेक्ट है, बिकॉज हम वर्ल्ड ऑफ कॉमेडी में अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट खो बैठे हैं, इसीलिए वो चीज़ें हमारे पॉलिटिकल लीडर्स पे रिफ्लेक्ट कर रही हैं कि वो लोगों को रिस्पेक्ट नहीं करते, वो जो हैं जजेस जो हैं वो एग्जीक्यूटिव को रिस्पेक्ट नहीं करते, एग्जीक्यूटिव अवाम जजेस को रिस्पेक्ट नहीं करती, लॉयर्स जजेस को रिस्पेक्ट नहीं करते, जजेस लॉयर्स को रिस्पेक्ट नहीं करते। वी हैव टू क्रिएट अनदर मॉश, जिस माशरे में हम पले बड़े थे जिसमें कि रिस्पेक्ट थी, वी हैव टू ब्रिंग बैक दैट मॉश, वी हैव टू बी अ सिविलाइज्ड नेशन, वी हैव लॉस्ट इट आउट, यू नो वी हैव लॉस्ट इट आउट टू द पीपल जो समझते हैं कि जी वो अफलातून है, कोई अफलातून नहीं है इस दुनिया में, सो कोई आदमी जो है वो किसी से आगे नहीं है, हमें सिर्फ हमारे रवैये पॉजिटिव होने चाहिए, हमारी नीयत पॉजिटिव होनी चाहिए, वी आर वन ऑफ द बेस्ट नेशंस ऑन द इन द वर्ल्ड। हमारे लोग बहुत इंडिविजुअली आप देखिए हमारे लोग क्या क्या कारनामे करते हैं, कितने तरक्की उन्होंने हासिल किया, कितने कामयाब हैं अपनी अपनी फील्ड्स में, मगर एज अ नेशन हम किसी तरफ नहीं जा रहे हैं, तो इस चीज़ के लिए हमें ज़रा थोड़ा सा गौर व पॉज करना चाहिए। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एंड प्लेजर टू बी विद यू।